हमारे खान साहब थोड़ा ले आ थोड़ा चाइनीज ले आ। खान साहब हो जाएगा इसी से। चलो ये देखिए हमारे खान साहब है। खान साहब की पूरी तस्वीर आनी है। आप ही कौन सी गाली आप तुम भी गाली ये हमारे खान साहब हैं और ये हमारे सीनियर हैं, ठीक है, कारीगर में से। और ये आपको अभी दिखाएंगे डाइकोल का जो 4 टन की कैबिनेट का जो है सॉरी केसर एसी का ऑर्डर आपको खोल के दिखाएंगे अभी। और ये उठा के भाई लेके जाएंगे और ये देखेंगे। बड़ी एहतियात से करना पड़ता है क्योंकि इसमें कील भी हैं और हाथ में भी लग जाएगा। हाँ जी, ये जो आउटडोर निकल आया है बाहर, हाँ बड़ा है। ये देख लो बाबू, ये ध्यान से रखनी, साइड साइड पे रख दें। कील है इसमें बड़े बड़े, किसी के पाँव पे ना लग जाए, नुकसान ना हो किसी को। ये अभी इसका मेन साइज है। हाँ इसको इस तरह ही लेके जाना, नीचे वाला ऐसे ही। पाँव पे कील ना लग जाए, बस पाँव पे कील लग जाएगा, बड़े बड़े हैं ना। साइड पे कर दे इसको पहले। ठीक है, ये खान साहब ने सारा खोल दिया, आउटडोर है तो ये इसका फ्रंट का ऐसा आ गया, ठीक है। हाँ। ये आउटडोर आया हमारा। ये अब मैं दूसरी कोर में लगा शुरू करना। एहतियात भी ज़रूरी है।